मुझे अपने प्राइवेट जेट से मसूरी जाना पड़ा। तो बात कुछ ऐसी है, कपड़े पैक करके और तैयार होकर मैं और मेरे सेनापति निकल गए। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और जब हम मसूरी पहुँचे तो हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। ऐसा लग रहा था कि किसी ने आंखों में धूल झोंक दिया हो। अपने प्राइवेट जेट से थोड़ा सफर करने के बाद सेनापति ने कहा, गाड़ी तेरा भाई चलाएगा। अब जब हम थोड़ा आगे बढ़े ही थे तो हमें ठंडी लगने लगी, इसलिए हम लोगों ने चिल्ड बियर पी। राजा जी, और फिर पैसे कम थे तो हमें पार्ले जी नहीं मिल सका। साले कुत्तों की जिंदगी। इसलिए हमें मजबूरी में कबाब पराठा खाना पड़ा। और आज